NJ shoot you. गुड मॉर्निंग गाइस, सभी कैसे हैं आप? बढ़िया, आई होप कि सब क्लियर है। तो भाई आज हमारा कॉन्के का डे, तो सभी इधर उपस्थित है ना, तो सब तैयारी पे है। और देखो सुबह सुबह सब आए थे 7 बजे, लेकिन अभी तक 8:10 हो गया है, गाड़ी अभी तक आया नहीं है। तो कैसा फील होता है आपको मालूम है ना, क्योंकि टाइम पे आ रहे हैं, गाड़ी नहीं आ रहा टाइम पे, तो सब इस कैसे से बाहर है पूरा। और ये हमारा सुपरवाइजर